अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाने जा रहे हैं पिज़्ज़ा ब्रेड। इसके लिए सबसे पहले हमने चिकन को मैरिनेट करना है। चिकन रेडी करेंगे। उसके लिए जो जो चीज़ें हमें चाहिए मैं आपको बता देती हूँ। 1 टेबलस्पून हमें चाहिए होगा जिंजर और गार्लिक का पेस्ट, 2 टेबलस्पून दही, 2 टेबलस्पून केचप, 2 टेबलस्पून सोया सॉस, 2 टेबलस्पून चिली सॉस, 2 टेबलस्पून जो है वाइट विनेगर, सफ़ेद सिरका। मिसाले में हमें चाहिए होगा 2 टेबलस्पून टिक्का मसाला, हाफ़ टी स्पून काली मिर्चें, हाफ़ टी स्पून लाल कुटी मिर्चें, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून सॉल्ट। और हमें चिकन चाहिए होगा जिसकी हमने छोटी छोटी बोटी कर ली है। ये हमें चाहिए होगा 400 ग्राम। चलिए जी, सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करते हैं। एक हमने बाउल ले लिया है, इसमें हम डालेंगे सबसे पहले चिकन, लहसुन अदरक का पेस्ट, दही, चिली सॉस, सिरका, केचप, सोया सॉस और तमाम जो हैं मसाले। इनको अब हम अच्छी तरह से जो है वो मिक्स कर लेंगे चिकन को, और इसको हम तकरीबन 1 से 2 घंटे के लिए मैरिनेट करके रख देंगे। उसके बाद फिर इसको हम कुक करेंगे। जी, हमने पैन को रख दिया है चूल्हे पे। आँच हमने जो है वो मीडियम रखी है। अब जो चिकन को हमने 1 से 2 घंटे के लिए मैरिनेट किया था उसको हम इसमें डाल देंगे। इसमें हमने 2 टेबलस्पून ऑयल भी डाला है, ठीक है। इसको हम अच्छी तरह से जो है वो कुक कर लेंगे ताकि जो है चिकन भी गल जाए और पानी भी जो है वो फ्राई हो जाए अच्छी तरह से चिकन का। जी, चिकन को हम कवर करके जो है वो कुक कर रहे हैं। जब तक चिकन जो है वो कुक हो रही है मैं आपको बता देती हूँ मज़ीद हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। हमें चाहिए 1 प्याली टमाटर, 1 प्याली प्याज, 1 प्याली हमें चाहिए शिमला मिर्च। इन तमाम सब्जियों को हमने बारीक बारीक काट लिया है। 1 प्याली हमें चाहिए मोज़रेला चीज़, 1 प्याली हमें चाहिए चेडर चीज़, 1 प्याली हमें पिज़्ज़ा सॉस चाहिए, ऑरिगानो हमें चाहिए, और हमें कुछ स्लाइसेस चाहिए ब्रेड के। जी, चिकन को पकते हुए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। काफ़ी हद तक इसका जो पानी है वो ड्राई हो चुका है। इसको मज़ीद हम थोड़ी देर के लिए जो है वो आँच को थोड़ा सा जो है वो हम तेज़ करेंगे और इसको भून लेंगे 3 से 4 मिनट। जी, चिकन जो है वो हमारा रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कि ये अच्छी तरह से भुन गया है, पानी ड्राई हो गया है, चिकन गल चुकी है। इसको हमने मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर कुक किया था। अब ये रेडी है, इसको हम किसी बर्तन में निकाल लेते हैं। चिकन हमारा जो है आप देख सकते हैं कि रेडी हो चुका है। इसको हमने इस बर्तन में निकाल दिया है। अब हम ब्रेड लेंगे एक स्लाइस। सबसे पहले उसके ऊपर हम लगाएंगे पिज़्ज़ा सॉस। अच्छी तरह से पिज़्ज़ा सॉस हम लगा देंगे। अच्छा, ये जो चिकन मैंने आपको बताया है इससे आप शवारमा भी बना सकते हैं, रैप्स भी बना सकते हैं, पराठा रोल में भी आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छा जी, ब्रेड के ऊपर हमने पिज़्ज़ा सॉस लगा दी है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे मोज़रेला चीज़। चीज़ की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा अपनी पसंद के हिसाब से कर सकते हैं। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे चिकन। अच्छी तरीके से इसके ऊपर जो है हम रखते जाएंगे चिकन के पीसेस।  छोटी छोटी बोटी हमने की हुई थी
अब इसके ऊपर हम डालेंगे टमाटर, हरी मिर्चें, प्याज। अच्छा, वेजिटेबल्स को भी आप अपनी पसंद से, अगर ज़्यादा पसंद करते हैं ज़्यादा डाल दें, कम पसंद करते हैं कम डाल दें। उसके अलावा हम इसके ऊपर डालेंगे लास्ट में चेडर चीज़। इसको आप ओवन में भी बना सकते हैं, एयर फ्रायर में भी बना सकते हैं। मैं आज इसको बना रही हूँ पैन में। जी, अब ये बिल्कुल जो है वो रेडी है। इसको अब हम पैन में डाल देंगे। जी, पैन को हमने ऑलरेडी चूल्हे पे रख दिया था और जो आंच है वो हमने बहुत ही लो इसकी रखी हुई है। अब पैन के अंदर हम जो है ब्रेड को रख देंगे। इसके अंदर हमने कोई ऑयल वगैरह नहीं लगाया, कुछ भी नहीं। इसको अब हम कवर कर देंगे और हम इसको 8 से 10 मिनट के लिए पकने देंगे। जी, इसको 8 से 10 मिनट हो चुके हैं, हम चेक कर लेते हैं। जी, ब्रेड पिज़्ज़ा हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको जो है वो प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी तमाम जो ब्रेड्स हैं उनको रेडी कर लेंगे। जी, ब्रेड पिज़्ज़ाज़ रेडी हो चुके हैं, मैंने इनको डिश में निकाल लिया है। बहुत ही यमी बने हैं। आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम दोबारा मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।